हेलो बेटा। हेलो। कैसी हो? अच्छी हूँ। मैथिली बोलती हैं? हाँ। मैथिली बाजे छे ना? हाँ। अच्छा। पानी पीबे? नहीं। खांसी? हाँ, खांसी भरल छे ना, पानी पीबे? नहीं। नहीं। अच्छा, क्यूट बेबी। स्केल छे मालूम आके? की छे स्केल? शीशा? वाह। गाओ, स्टार्ट करो। माइक बजियो बजियो। सियाजी बहनी हमारे हो। हाँ, हमरा तो अहाँ सिया जी खुदे लाग रहल छी। हाँ, चलो बेटा। सियाजी सियाजी बहनिया हमार हो, राम लगिए पहुनवा। सियाजी बहनिया हमार हो, राम लगिए पहुनवा। एक मिनट बेटा, ये अहाँ के स्केल के बतेलक? नहीं, रुकिए रुकिए, बाहर में पता चला। अच्छा, यहाँ से गाइए। एफ शार्प माइनर, ठीक है? हाँ, कोई बात नहीं है। मुझे पता है कि इसको नहीं पता है, ठीक है? मैं तो हाँ, तो इसीलिए तो मैं इसको अभी टीच कर रहा हूँ, और इतनी छोटी उम्र है। चलो बेटा, लो तो। सियाजी ये बात। सियाजी बहनिया हमार हो, राम लगिए पहुनवा। सियाजी बहनिया हमार हो, राम लगिए पहुनवा। राम लगिए पहुन, राम लगिए पहुन, राम लगिए पहुनवा। सियाजी सियाजी बहनिया हमार हो, राम लगिए पहुनवा। सियाजी बहनिया हमार हो, राम लगिए पहुनवा। आगे गाओ, चलो। मिथिला के नाता सियाजी बहनिया, मिथिला के नाता, मिथिला के नाता सियाजी बहनिया। सियाजी के नाता राम जी पहुनवा। मिथिला मिथिला नगरिया निहाल हो, राम लगिए पहुनवा। मिथिला नगरिया निहाल हो, राम लगिए पहुनवा। सियाजी बहनिया हमार हो, राम लगिए पहुनवा। वाह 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 वाह। थोड़ा ताली बजा दीजिए सभी जितने भी हमारे दर्शक हैं। हमारे बीच जानवी मिश्रा बहुत छोटी सी बच्ची है और बहुत अच्छा गाई है। और कोई गाना? कौन सा? हाँ, अच्छा, स्केल इसका पता है? माइक में बेटा, माइक में। सी शार्प है। लेकिन आप तो बोलती हो सी शार्प यहाँ, लेकिन एफ शार्प लगता है। अच्छा, चलो तुम गाओ, हम पकड़ेंगे। निंदिया के मातल दुल्हा झुकी झुकी जाए है। निंदिया के मातल दुल्हा झुकी झुकी जाए है। कहाँ गेली माई सुनैना पैर छू जमाए है। कहाँ गेली माई सुनैना पैर छू जमाए है। कहाँ गेली माई सुनैना का। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वंदना जी, आप क्या कहना चाहेंगे जानवी जी को? कतो से आयल छी जानवी जी? आदर्श नगर कॉलोनी मधुबनी। मधुबनी महिला, ओके। कहियो कहियो। जानवी जी यहाँ सीखे छिए? हाँ। किनका से सीखे छिए? रविशंकर महाविद्यालय बाबू साहब सब। वाह, बहुत अच्छा अहाँ गेलिए, बहुत सुंदर। आ एकदम अहाँ जारी रखियो, सीखियो।
आ कनी रियाज सब भोरे में जे होई छे सरगम के रियाज करल करियो। आवाज बहुत सुंदर है अहाँ के, बहुत आगू बढ़ो। थैंक यू मैम। बहुत बहुत धन्यवाद। पुष्कर जी हेलो, जतेटा अहाँ छियै ओहिसँ बेसी गेलियै। बहुत सुंदर बेटा, खूब अभ्यास करू, खूब मेहनत करू, खूब आगू बढ़के छै। अहाँके की लागि रहल छै? अच्छा जानवी की लागि रहल छै? बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहल छै। अगला राउंड में जेबे कि नहीं जेबे? जाऊंगी। जाएंगे? कॉन्फिडेंस? हाँ। हम लोग तो नहीं ले रहे हैं आपको। क्या क्या लग रहा है बताओ? चलो आओ, अगले राउंड में जाने के लिए तैयार हो जाओ। आओ, चलो इधर आओ, ऊपर आ जाओ। सर इसको लेके यहाँ पे आइए। हाँ मैं समझ रहा हूँ, मैं देख, इसको लेके ऊपर यहाँ पे रखिए, यहाँ पे लाइए। और हम सभी जजेस मिलके इस टैलेंट को फिर से सीधा क्वार्टर फाइनल में भेज रहे हैं। आइए आइए बेटा, इधर आइए, इधर पीछे आओ, मेरे पास आओ, मेरे पास आओ। ये बात, अब माइक लीजिए। अब एक मैथिली गाना और यहाँ से। हाँ हाँ गाओ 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 गाओ। चलिए। जेहने किशोरी अरे वाह वाह वाह। जेहने किशोरी मोरी वाह रे वाह। तेरे किशोर है विधना लगाओ ले जोरी विधना लगाओ ले जोड़ी के हर बेजोड़ है विधना लगाओ ले जोड़ी के हर बेजोड़ है विधना लगाओ ले जोड़ी। बहुत बहुत बढ़िया। लाइए सर दीजिए। मैं डायरेक्ट दीदी से ले लीजिए, मैम से लीजिए। हाँ दे दो दे दो। उधर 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 हो जाओ, उधर हो जाओ। आप क्वार्टर फाइनल में आ रही हैं और आपने आज का मौसम बदल दिया है। बहुत बढ़िया, थैंक यू।